जय माता दी। राधे राधे। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, आज मैं आपके लिए लाई हूँ श्री दुर्गा सप्तशती की कथा। बंधुओं, जिसे सुनने मात्र से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, वीडियो को पूरी सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय माँ दुर्गे, जय माँ दुर्गे, जय माँ दुर्गे जरूर लिखें। बोलो दुर्गा माता की जय हो। स्वारोचिष नामक मन मंत्र में सुरत नामी राजा जग भर में राज करत, जब पड़ी लड़ाई युद्ध में भरी सभी कटा कटाई। राज करत जब पड़ी लड़ाई युद्ध में मरी सभी कट कटाई। राजा प्राण लिए तब भागा राजकोष परिवार त्यागा। सचवन बांट्यो सभी खजाना राजन मरम यह बन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा राजपाट से हुआ निराशा। भटकत आयो इकबन माही मेधा मुनि के आश्रम जाही। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवासा रहने लगा सुरत वहाँ बन संतन का दासा। एक दिन आया राजा को अपने राज्य का ध्यान चुपके आश्रम से निकल पहुँचा वन में यान। मन में शोक अति उपजाए निज ने नल से नीर बहाए। पुर ममता अति ही दुख लागा अपने आप को जान अभागा। मन में राजन करे विचारा कर्मन वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी गई राजधानी भी सारी। विधना मोहे भयो विपरीता निश दिन रहूं विपन भय भीता। देव करोगे कभू सहाई काटो मोरी विपदा सिरे आई। सोचत सोच रहो भूवाला आयो वैश्य एक ते ही काला। तिन राजा को कीन प्रणामा वैश्य समाधि कहो निज नामा। राजा कहे समाधि से कारण दो बतलाए। दुखी हुए मन मलिन से क्यों इस वन में आए। आहा भरी उस वैश्य ने बोला हो बेचैन सुमिरन कर निज दुख का भर आए जलनैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी मोरी जान विपत्त ने घेरी। घर से धक्के खावने आया नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी स्वजन सब त्यागे दुख पावेंगे जीव अभागे। फिर भी मन में धीर न आवे ममता वश हर दम कल पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम फिर भी उनके बिना ना आए मुझे आराम। सुरत ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा तुम्हारा हुआ ममता वश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए चरण शिर निवाकर वचन ये सुनाए। ऋषि राज कर कृपा बतलाइएगा हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्वस्व है जो किया खाने तक से भी बेबस है जो। ये मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है उन्हीं के लिए क्यों ये घबराता है। हमारा यह मोह तो छुड़ा दीजिए हमें अपने चरणों में लगा लीजिए। विनती उनकी मानकर मेधा ऋषि सुजान उनके धीरज के लिए कहे ये आत्मज्ञान। यह मोह ममता अति दुखदाई सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्व ममता वश पावे दुख सर। गृह संबंधी पुत्र और नारी सब ने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर ना छूटे इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वश चिड़ी चोगा चुगावे भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी ब्राह्मण डोम ये राजा रानी। ममता ने जग को बोराया
हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सर पर विपदा भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, माता पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। योग निद्रा इसी तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति है, भक्तों की खातिर भक्ति है। महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। यह शक्ति मन भरमाती है, यह ममता में फंसाती है। यह जिस पर कृपा करती है, उसके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान यह, उसका करती कल्याण है। यही है विद्या कहलाती है, अविद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, यह ही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालिक है, यह कुल सृष्टि की पालिक है। ऋषि से पूछा राजा ने, कारण तो बतलाओ, भगवती की उत्पत्ति का भेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले, सुनो ध्यान से, मगन निद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से शेष शैया पे वो। असुर मधु कैटव वहाँ प्रगटे दो, श्रवण मेल से प्रभु की लेकर जन्म। लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म, उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए। लखी निद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मगन ब्रह्मा स्तुति करी, कि योग निद्रा को त्यागो हरि। कहा शक्ति निद्रा तू बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे तू सुख संपत्ति। तू सावित्री संध्या विश्व आधार, तू है उत्पत्ति पालन व संहार। तू तेरी रचना से ही यह संसार है, किसी ने ना पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पदम हाथ ले, तू भक्तों का अपने सदा साथ दे। महामाया तब चरण ध्याऊं, तुम्ही कृपा अभय पद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर कर आए। तुमरे स्तुति की ना जाए, कोई न पार तुम्हारा पाए। मधु के टब मोहे मारन आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष शैया से इन्हें जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी तुम बचा लो। सुन स्तुति प्रगटी महामाया, प्रभु आँखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातिर प्रभु जगाया। योग निद्रा के हटते ही प्रभु उखाड़े नैन। मधु कैटब को देख कर बोले क्रोधित बैन, ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके ना कोई। मुझसे बल अजमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे, करने देते संहार। पराक्रमी योद्धा लड़े वर्ष 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए। बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे, सुन विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं, मांगो कुछ वरदान। प्रभु थे कोतक कर रहे, बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो, वचन मुझे यह दो। वचन बद्ध वह राक्षस जल को देख अपार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उचार। जल ही जल चहु और है, ब्रह्मा कमल विराज। मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज। वध की जो उस जगह पे जलना जहाँ दिखाए, प्रभु ने इतना सुनते ही जांग पे लिया लिटाए। चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के देखत प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का है ये पहला अध्याय, जो भी इस पाठ को करे मनोकामना पूरी हो जाए।
श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नव निधि दे करे दाति कल्याण। दूसरे अध्याय की कथा। दुर्गा पाठ का दूसरा शुरू करूं अध्याय, जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए। मेधा ऋषि बोले तभी सुन राजन धर ध्यान, भगवती देवी की कथा करे सबका कल्याण। देव असुर भयो युद्ध अपारा, महिषासुर दैतन सरदारा, योद्धा बलि इंद्र से भिड़ियो, लड़ियो वर्ष सतर्न दे फिरियो। देव सेना तब भागी आई, महिषासुर इंद्रासन पाई। देव ब्रह्मा सब करे पुकारा, असुर राज लियो छीन हमारा। ब्रह्मा देवन संग पधारे, आए विष्णु शंकर द्वारे। कही कथा भर नैनन नीरा, प्रभु देत असुर बहु पीरा। सुन शंकर विष्णु अकुलाए, भवे तनी मन क्रोध बढ़ाए। नैन भये त्रै देव के लाला, मुखंते निकल्यो तेज विशाला। तब त्रै देव के अंगों से निकला तेज अपार, जिनकी ज्वाला से हुआ उज्जवल सब संसार। सभी तेज इक जा मिल आई, अतुल तेज बल पर उलखाई। ताहि तेज सो प्रगटी नारी, देख देव सब भयो सुखारी। शिव के तेज ने मुख पुजायो, धर्म तेज ने केश बनायो। विष्णु तेज से बनी भुजाएं, कुछ में चंदा तेज समाए। नासिका तेज कुबेर बनाई, अग्नि तेज त्रिनेत्र समाई। ब्रह्म तेज प्रकाश फैलाए, रवि तेज ने हाथ बनाए। तेज प्रजापति दांत उपजाए, श्रवण तेज वायु से पाए। सब देवन जब तेज मिलाया, शिवा ने दुर्गा नाम धराया। अट्टहास कर गर्जी जब दुर्गा आद भवानी, सब देवन ने शक्ति है माता करके मानी। शंभु ने त्रिशूल चक्र, विष्णु ने दीना, अग्नि से शक्ति और शंख वज से लीना। धनुष बाण तरकश वायु ने भेंट चढ़ाया, सागर ने रत्नों का माँ को हार पहनाया। सूर्य ने सब रोम किए रोशन माता के, वज्र दिया इंद्र ने हाथ में जग माता के। एरावत ने गले की घंटी ही दे डारी, सिंह हिमालय ने दीना करने को सवारी। काल ने अपना खड़ग दिया फिर शीश नवाई, ब्रह्मा जी ने दिया कमंडल भेंट चढ़ाई। विश्वकर्मा ने अद्भुत एक परसा दे दीना, शेष नाग ने छत्र माता की भेंट कीना। वस्त्र भूषण नाना भांति देवन पहनाए, रतन जड़ित मैया के सिर पर मुकुट सुहाए। आदि भवानी ने सुनी देवन विने पुकार, असुरों के संघार को हुई सिंह सवार। रणचंडी ज्वाला बनी, हाथ लिए हथियार, सब देवों ने मिल तभी कीन्ही जय जयकार। चली सिंह चर दुर्गा भवानी, देव सेन को साथ लिए। सब हथियार सजाए रन के, अति भयानक रूप किए। महिषासुर राक्षस ने जब यह समाचार उनको पाया, लेकर असुरों की सेना जल्दी रण भूमि में आया। दोनों दल जब हुए सामने रणभूमि में लड़ने लगे, क्रोधित हो रणचंडी चली लाशों पर लाशें पड़ने लगे। भगवती का यह रूप देख असुरों के दिल थे कांप रहे, लड़ने से घबराते थे कुछ भाग गए कुछ हांफ रहे।
असुर के साथ करोड़ों हाथी घोड़े सेना में आए। देख के दल महिषासुर का व्याकुल हो देवता घबराए। रणचंडी ने दशों दिशाओं में वो हाथ फैलाए। युद्ध भूमि में लाखों दैत्यों के सिर काट गिराए। देवी सेना भाग उठी रह गई अकेली दुर्गा। तभी महिषासुर सेना के सहित ललकारता आगे बढ़ा। तभी उस दुर्गा अष्टभुजी माँ ने रणभूमि में लंबे सांस लिए। श्वास श्वास में अम्मा जी ने लाखों ही गण प्रकट किए। बलशाली गण बड़े वो आगे सजे सभी हथियारों से। गूंज उठा आकाश तभी माता के जय जयकारों से। पृथ्वी पर असुर के लहू की लाल नदी वह बहती थी। बच नहीं सकता दैत्य कोई ललकार के देवी कहती थी। लकड़ी के ढेरों को अग्नि जैसे भस्म बनाती है, वैसे ही शक्ति की शक्ति दैत्य को मिटाती जाती है। सिंह चढ़ी दुर्गा ने पल में दैत्यों का संहार किया। पुष्प देवों ने बरसाए माता का जय जयकार किया। जो भी मनुष्य श्रद्धा प्रेम से दुर्गा पाठ को पढ़ता जाएगा, दुखों से वह रहेगा बचता, मन वांछित फल पाएगा। हुआ समाप्त दूसरा दुर्गा पाठ अध्याय। जय भवानी की दया, सुख संपत्ति घर आए। बोलो दुर्गा माता की जय। तीसरे अध्याय की कथा। चक्षुर ने निज सेना का सुना जबी संहार। क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि मेधा ने राजा से फिर कहा, सुनो तृतीय अध्याय की कथा। महायोद्धा चक्षुर था अभिमान में, गरजता हुआ आया मैदान में। वह सेनापति असुरों का वीर था, चलाता महाशक्ति पर तीर था। मगर दुर्गा ने तीर काटे सभी, कई तीर देवी ने चलाए। तभी जब ही तीर तीरों से टकराते थे तो दिल शूर वीरों से के घबराते थे तो दिल शूर वीरों के घबराते थे। तभी शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वह रथ असुर का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बल माँ का घबरा गया, खड़ग हाथ ले लड़ने को आ ही गया। किया वार गर्दन पे तब शेर की, बड़े वेग से खड़ग मारी। तभी भुजा शक्ति पर मारा तलवार को, वह तलवार टुकड़े कई लाख हो। असुर ने चलाई जो त्रिशूल भी, लगी माता के तन को वह फूल सी। लगा कांपने देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथी पर माता थी शेर पर, लाई मौत थी दैत्य को घेर कर। उछल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा। जब ही लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर, बड़ी भद्रकाली तभी क्रोध कर। असुर दल का सेनापति मार कर, चली काली के रूप को धार कर। गरजती खड़क को चलाती हुई, वह दुष्टों के दल को मिटाती हुई। पवन रूप हलचल मचाती हुई, असुर दल जमी पर सुलाती हुई। लहू की वह नदियां बहाती हुई, नए रूप अपने दिखाती हुई। महाकाली ने असुरों की सेना दी मार, महिषासुर आया तभी रूप भैंसे का धार। गरज उसकी सुनकर लगे भागने, कई भागतों को असुर ने संहारा। खुरों से दबाकर कई पीस डाले, लपेट अपनी पूंछ में कईयों को मारा। जमी आसमां को गरज से हिलाया, पहाड़ों को सींगों से उसने उखाड़ा। श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने, लगे करने देवी के गण हाहाका। विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सी ही पर मार किलकारे आई।
लिए शंख चक्र गदा पद्म हाथों वे त्रिशूल फरसाल तलवार आई। किया रूप शक्ति ने चंडी का धारण वे दैत्यों का करने थी संहार आई। लिया बांध भैंसे को निज पाश में झट असुर ने वो भैंसे की देह पलटाई। बना शेर सन्मुख लगा गर्जने वो तो चंडी ने हाथों में फरसा उठाया। लगी काटने दैत्य के सिर को दुर्गा तो तज से ही कारूप नर बन के आया। जो नर रूप की माने गर्दन उड़ाई तो गज रूप धारण किया बिल बिलाया। लगा खेचने शेर को सूंड से जब तो दुर्गा ने सूंड को काट गिराया। कपट माया कर दैत्य ने रूप बदला लगा भैंसा बन के उपद्रव मचाने। तभी क्रोधित होकर जगत मात चंडी लगी नेत्रों से अग्नि बरसाने। धमकते हुए मुख से प्रकटी ज्वाला लगी अब असुर को ठिकाने लगाने। उछल भैंसे की पीठ पर जा चढ़ी वे लगी पांवों से उसकी देह को दबाने। दिया काट सर भैंसे का खड़क से जब तो आधा ही तन असुर का बाहर आया। तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर महादुष्ट का शीश धड़ से उड़ाया। चली क्रोध से मैया ललकारती तब किया पल में दैत्यों का सारा सफाया। पुष्प देवों ने मिलकर गिराए अप्सराओं व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीय अध्याय में है महिषासुर का संहार। जो भी पढ़े प्रेम से मिटे कष्ट अपार। आदि शक्ति ने जब किया महिषासुर का नाश सभी देवता आ गए तब माता के पास। मुख प्रसन्न से माता के चरणों में शीश झुकाए करने लगे वह स्तुति मीठे बैन सुनाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं चरणों में शीश झुकाते हैं तेरे जय जयकार मनाते हैं। जय जय अम्बे जय जगदम्बे जय दुर्गे आद भवानी की जय जय शक्ति महारानी की जय अभेदान वरदानी की जय अष्टभुजी कल्याणी की। तुम महातेज शक्तिशाली हो तुम ही हो अद्भुत बलवाली हो। तू रणचंडी महाकाली है तुम दासों की रखवाली हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं तुम दुर्गा बनकर तारती हो चंडी बन दुष्ट संहारती हो। काली रन में ललकारती हो शक्ति बन बिगड़ी संवारती हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं हर दिल में वास तुम्हारा है तेरा ही जगत पसारा है। तुमने ही अपनी शक्ति से बलवान दैत्य को मारा है। हम तेरे ही गुण गाते हैं ब्रह्मा विष्णु महादेव बड़े तेरे दर पर कर जोड़ खड़े। वर पाने को चरणों में पड़े शक्ति पा जा दैत्यों से लड़े। हम तेरे ही गुण गाते हैं हर विद्या का है ज्ञान तुझे अपनी शक्ति पर मान तुझे। हर हिक की है पहचान तुझे हर दास का माता ध्यान तुझे। हम तेरे ही गुण गाते हैं ब्रह्मा जब दर पर आते हैं वेदों का पाठ सुनाते हैं विष्णु जी चवर झुलाते हैं शिव शंभु नाद बजाते हैं। हम तेरे ही गुण गाते हैं तू भद्रकाली है कहलाई तू पार्वती बन कर आई। दुनिया के पालन करने को तू आदि शक्ति है महामाई। हम तेरे ही गुण गाते हैं भूखों को अन्न खिलाए तू भक्तों के कष्ट मिटाए तू। तू दयावान दाती मेरी हर मन की आस पुजाए तू। हम तेरे ही गुण गाते हैं निर्धन के तू भंडार भरे तू पतितों का उद्धार करे। तू अपनी शक्ति दे करके भव सागर से भी पार करे। हम तेरे ही गुण गाते हैं है त्रैलोकी में वास तेरा हर जीव है मैया दास तेरा।
गुन गाता जमी आकाश तेरा, हमको भी है विश्वास तेरा, हम तेरे ही गुन गाते हैं। दुनिया के कष्ट मिटा माता, हर एक की आस पुजा माता, हम और नहीं कुछ चाहते हैं, बस अपना दास बना माता, हम तेरे ही गुन गाते हैं। तू दया करे तो मान भी हो, दुनिया की कुछ पहचान भी हो, भक्ति से पैदा ज्ञान भी हो, तू कृपा करे कल्याण भी हो, हम तेरे ही गुण गाते हैं। देवों ने प्रेम पुकार करी, माँ अम्बे झट प्रसन्न हुई, दर्शन देकर जग की जननी तब मधुर वाणी से कहने लगी, मांगो वरदान जो मन भाए, देवों ने कहा तब हर्ष आए, जब भी हम प्रेम से याद करें, माँ देना दर्शन दिखलाए, हम तेरे ही गुण गाते हैं। तब भद्रकाली यह बोल उठी, तुम करोगे याद मुझे जब भी, मैं संकट दूर करूं तब ही, इतना कह अंतर ध्यान हुई। तब खुशी से सबने कहा, जय जगतारिणी भवानी, हम तेरे ही गुण गाते हैं। वेदों ने पार न पाया है, कैसी शक्ति महामाया है, लिखते लिखते यह दुर्गा पाठ, मेरा भी मन हर्षाया है। नादान हम पे दया करो, शारदा माता सिर हाथ धरो, जो पाठ प्रेम से पढ़ जाए, मुँह मांगा माता वर पाए, सुख संपत्ति उसके घर आए, हर समय तुम्हारे गुण गाए, उसके दुख दर्द मिटा देना, दर्शन अपना दिखला देना, हम तेरे ही गुण गाते हैं। जो भी इस स्तोत्र को पढ़े मन लगाए, भगवती माता उसके सब देगी कष्ट मिटाए। माता के मंदिर में जा, सात बार जो पढ़े, शक्ति के वरदान से सिद्ध कामना होए। जो भी इस पाठ का निरंतर करे एक बार ही पाठ, सदा भवानी सुख दे, भरती रहे भंडार। इस स्तोत्र को प्रेम से जो भी पढ़े सुनाए, हर संकट में भगवती होवे आन सहाय। मान इज्जत सुख संपत्ति मिले सभी भरपूर, दुर्गा पाठी से कभी रहे न मैया दूर। सबकी रक्षा सदा करो जगत भवानी, जगदम्बे महाकालिका चंडी आदि भवानी, बोलो दुर्गे मात की जय। ऋषि राज कहने लगे, सुन राजन मन लगाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ मैं ये अध्याय। एक समय शुंभन शुंभ दो हुए दैत्य बलवान, जिनके भैसे कांपता ये सारा जहां। इंद्र आदि को जीत कर लिया सिंहासन छीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूंगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़ सभी, लगे गहने मैया उपकार कर, तू आ जल्दी दैत्यों का संहार कर, प्रकृति महादेवी भद्रा है तू, तू ही गौरी धात्री रुद्रा है तू, तू है चंद रूपा सुखदायिनी, तू लक्ष्मी सिद्धि है सिंहवाहिनी, है बेअंत रूप और कई नाम है, तेरा नाम जपते सुबह शाम है, तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तू संसार है, तू ही अपने दासों की रखवार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है, तू हर प्राणी में चेतन आधार है, तू ही बुद्धि मन तू अहंकार है, तू ही निद्रा बंद देती दीदार है,
तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही छाया बन के छाई हुई, क्षुधा रूप सब में समाई हुई। तेरी शक्ति का सब में विस्तार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। है तृष्णा तू ही क्षमा रूप है, यह ज्योति तुम्हारा ही स्वरूप है। तेरी लज्जा से जग शर्मसार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शांति बन के धीरे धरावे, तू ही श्रद्धा बन के भक्ति बढ़ावे। तू ही कांति तू ही चमत्कार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही लक्ष्मी बन के भंडार भरती, तू ही वृति बन के कल्याण करती। तेरा समृति रूप अवतार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही तुष्टि बनी तन में विख्यात है, तू हर प्राणी की तात वा मात है। दया बन समाई तू दातार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही भ्रांति भ्रम उपजा रही, अधिष्ठाप्ति तू ही कहला रही। तू चेतन निराकार साकार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शक्ति है ज्वाला प्रचंड है, तुझे पूजता सारा ब्रह्मांड है। तू ही रिद्धि सिद्धि का भंडार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, माँ मेरा भी तुम कल्याण करो। तू ही दुखिया अनाथों की गमखार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। नमस्कार स्तोत्र को जो भी पढ़े, भवानी सभी कष्ट उसके हरे। वे हर जगह माँ तो मददगार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है, नमस्कार है माँ नमस्कार है। राजा से बोले ऋषि सुन देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहाँ रूप पार्वती धार। गंगा जल में जब किया भगवती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान। इतना कहते ही शिवा हुई प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिवा ने कहा मुझको है ध्या रहे, यह सब स्तुति मेरी ही गा रहे। है शुम्न शुम के डराए हुए, शरण में हमारी है आए हुए। शिवा अंग से बन गई अंबिका, जो बाकी रही मैं बनी कालिका। धरे शैल पुत्री ने दोनों ये रूप,
बनी एक सुंदर बनी एक रूप, महाकाल जग में विचरने लगी और अम्बे हिमालय पे रहने लगी। तभी चंड और मुंड आए वहाँ, विचरती पहाड़ों में अम्बे जहाँ, अति रूप सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहाँ जाके फिर शुम्न शुम्भ जी की देखी है एक सुंदरी आज ही, चढ़ी सी ही पर सैर करती हुई, वे हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आँखों से देख लो भाल लो, रतन है त्रिलोकी का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद है, मगर सुंदरी बिन वो बेसुध है। वह बलवान राजा है किस काम का, न पाया जो साथी ये आराम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। यह सुनकर वचन शुंभ का दिल बढ़ा, महाअसुर सुग्रीव से यूं कहा, जाओ देवी से जाके जल्दी कहो, पत्नी बनो महलों में रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला, हिमालय पे जा भगवती से कहा, मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति योद्धा दुनिया के सरताज ने। मैं कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, स्त्री लोकी का प्रतिपालक हूँ मैं। रतन है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सर झुकाए मुझे, मुझे विपता अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर स्त्री रतन हो तुम, क्यों हो नष्ट करती सुंदरता को। बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, न भटकोगी मन में न दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिलाना विषय सुख जो आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दूध की बातों पर दिया देवी ने ना ध्यान, कहा डांट कर सुन अरे मूरख खोल के कान। सुना मैंने यह दैत्य बलवान है, वह दुनिया में शहजोर धनवान है। सभी देवता है उससे हारे हुए, छुपे फिरते हैं डर के मारे हुए। यह माना कि रत्नों का मालिक है वो, सुना है सारी सृष्टि का पालक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, तभी ना असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं, उसे कंत अपना बनाऊंगी मैं। जो है शुंभ ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। कहा दूत ने सुंदरी ना कर यूं अभिमान, शुंभ निशुंभ है दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका ना कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोए। अम्बा बोली दूत से बंद करो उपदेश, जाओ शुंभ निशुंभ को
दो मेरा संदेश, फिर कहे देते जो वह फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। बोलो दुर्गे मात कीजिए, नव दुर्गा के पाठ का करूं मैं ये अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषि राज कहने लगे सुन राजन मन लगाए, दूत ने आकर शंभू को दिया हाल बतलाए, दूत ने आकर शंभू को दिया हाल बतलाए। सुनकर सभ्यतांत को हुआ क्रोध से लाल, धूम्रलोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी उस असुर को सेना लेकर जाओ, केशों से तुम पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में सब सेनापति बोला यूं ललकार, चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुन भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखूं तो सेनापति कितना है बलवान, मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध कर किस तरह साथ तुम्हारे जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माने तीखे बाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए संहार, सीने दैत्यों के दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चहुतरफा था फिर रहा जगदम्बा का शेर। धूम्रलोचन और सेना के मरने का सुनहार, दैत्यराज के क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंडमुंड तब दैत्यों से बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार, मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीती घर ना आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अंबे को कितनी बलवाली, जिसने मेरी सेना ये मार सभी है डाली। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलवीर, देखो इन्हें ले जा रही मरने को तकदीर। चंड मुंड चतुरंगनी सेना को ले साथ, अस्त्र शस्त्र ले देवी से चल करने दो हाथ। गए हिमालय पर जभी दर्शन सबने पाए, सिंह जड़ी माँ अंबिका खड़ी वहाँ मुस्काए। लिए तीर तलवार दैत्य माँ पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अम्बा की आंखों में भरी झुलाली, निकले दुर्गा के मुख से तब ही महाकाली। खाल लपेटी चीते की गल में मुंडन माल, लिए हाथ में खप्पर और एक खड़ग विशाल।
लप लप करते लाल जुबा मुंह से थी निकाली। अति भयानक रूप से फिरती थी महाकाली। अट्टहास कर गर्जी तब दैत्यों में थी धाई। मार धाड़ करके कीनी असरों की सफाई। पकड़ पकड़ बलवान दैत्य मुंह में डाले। पांवों नीचे पीस दिए लाखों मतवाले। रुंडों की माला में काली शीश पिरोए। कईयों ने तो प्राण ही डर के मारे खोए। चंड मुंड यह नाश देख आगे बढ़ आए। महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए। खड़क से ही कई असुरों के टुकड़े कर दीने। खप्पर भर भर लहू लगी दैत्यों का पीने। चंड मुंड का खड़ग से लीना शीश उतार। आ गई पास भवानी के मार एक खिलकार। कहा काली ने दुर्गा से किए दैत्य संहार। शुंभन शुंभ को अपने ही हाथों देना मार। तब अंबे कहने लगी सुन काली मम बात। आज सजा मुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात। चंड मुंड को मार कर आई हो तुम आज। आज से घर घर होवेगा नाम तेरे का जा। जो श्रद्धा विश्वास से पढ़े ये अध्याय। महाकाली की कृपा से सब संकट मिट जाए। नव दुर्गा का पाठ ये सबका करे कल्याण। पढ़ने वाला पाएगा मुँह मांगा वरदान। बोलो दुर्गे मात की जय। काली ने जब कर दिया चंड मुंड का नाश। सुनकर सेना का मरण हुआ निशुंभ उदास। तभी क्रोध करके बढ़ा आपे आगे। इकट्ठे किए दैत्य जोरन से भागे। कुलों की कुले असुरों की बुलाई। दिया हुक्म अपना उन्हें तब सुनाई। चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के। फिरो देवियों का निशा तुम मिटा के। अधा युद्ध और शुंभ थे दैत्य योद्धा। भरा उनके दिल में भयंकर करोधा। असुर रक्त बीज को ले साथ धाए। चले काल के मुंह में सेना सजाए। मुनि बोले राजा वह शुंभ अभिमानी। चला आप भी हाथ में धनुष ताने। जो देवी ने देखा नई सेना आई। धनुष की तभी डोरी माने चढ़ाई। वह टंकार सुन गूंजा आकाश सारा। महाकाली ने साथ किलकार मारा। किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर। आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर। हर एक अंश से रूप देवी ने धारा। वह निज नाम से नाम उसका पुकारा। बनी ब्रह्मा के अंश देवी ब्रह्माने। चढ़ी हंस माला का मंडल निशानी। चढ़ी बैल त्रिशूल हाथों मिलाई। शिवा शक्ति शंकर की जग में कहलाई। वह अम्बा बनी स्वामी कार्तिक की अंशी। चढ़ी गरुड़ आई जो थी विष्णु वंशी। ब्राह्मा अंश से रूप व्राही आई। वह नरसिंह से नरसिंह कहलाई। ए रावत चढ़ी इंद्र की शक्ति आई। महादेव जी तब यह आज्ञा सुनाई। सभी मिलके दैत्यों का संहार कर दो। सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। इतना कहते ही हुआ भारी शब्द अपार। प्रगटी देवी चंडिका रूप भयानक धार। घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से जाओ। बनो दूत संदेह है
दैत्यों को पहुंचाओ। जीवित रहना चाहते हो तो जाओ बसे पाताल। इंद्र को त्रैलोकी का देव राज्य संभाल। नहीं तो आए युद्ध में तज जीवन की आस। इनके रक्त से बुझेगी महाकाली की प्यास। शिव को दूत बनाने से शिव दूति हुआ नाम। इसी चंडी महामाया ने किया घोर संग्राम। दैत्यों ने शिव शंभु की मानी एक ना बात। चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ। आसुरी सेना ने तभी ली सब शक्तियां घेर। चले तीर तलवार तब हुई युद्ध की छेड़। दैत्य पर सब देवियां करने लगी प्रहार। छिन भर में होने लगा असुर से नसंहार। दशो दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार। नव दुर्गा का छा रहा तेज वहां अपार। सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर। चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजे चीर। शिव दूती ने कर लिए भक्षण कई शरीर। अम्बा की तलवार ने कीने दैत्य अधीर। यह संग्राम देख गया दैत्य भी खीज। तभी युद्ध करने लगा था रक्त बीज। गदा जाते ही मारी बलशाली ने। चलाए कई बाण तब काली ने। लगे तीर सीने से वापस फिरे। रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे। रुधिर दैत्य का जब जमी पर बहा। हुए प्रगट फिर दैत्य भी कहा। फिर उनके रक्त कतरे जितने गिरे उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए। यह बढ़ती हुई सेना देखी जभी तो घबरा गए देवता भी सभी। विकल हो गई जब सभी शक्तियां तो चंडी ने महाकाली से कहा। करो अपनी जीभा का विस्तार तुम। फैलाओ यह मुंह अपना एक बार तुम। मेरे शस्त्रों से लहू जो गिरे वह धरती के बदले जुबा पर पड़े। लहू दैत्यों का सब पिए जाओ तुम। ये लाशें भी भक्षण किए जाओ तुम। ना इसका जो गिरने लहू पाएगा तो मारा असुर निश्चय ही जाएगा। इतना सुन महाकाली ने किया भयानक वेश। गरज से घबरा कर हुआ व्याकुल दैत्य नरेश। रक्त बीज ने तब किया चंडी पर प्रहार। रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। तभी क्रोध में चंडिका आगे बढ़कर आई। अपने खड़क से दैत्य की गर्दन काट गिराई। शीश कटा तो लहू गिरा चामुंडा गई पी। रक्त बीज के रक्त से सके न निश्चर जी। महाकाली मुंह खोल के धाई। दैत्य के रुधिर से प्यास बुझाई। धरती पे लहू गिरने न पाया। खप्पर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का। नाची तब प्रसन्न हो काल का। असुर सेना सब दीन संहारी। युद्ध में भयो कुलाहल भारी। देवता गण तभी अति हर्षाए। धर्यो शीश शक्ति पद आए। कर जोड़े सब विनय सुनाए। महामाया की स्तुति सब गाए। चंडिका तब दीनो वरदाना। सब देवन का कियो कल्याणा। खुशी से नृत्य किया शक्ति ने। वर यह हम सबको दिया शक्ति ने। जो यह पढ़े या सुनाए पाठ मनोवांछित फल मुझसे वो पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी पूरी उसकी आशा करूंगी।
माँ सम पुत्र को मैं पालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी। तीन काल है सत्य है शक्ति का वरदान, नव दुर्गा के पाठ से है सबका कल्याण। भक्ति शक्ति मुक्ति का है यही भंडार, इसी के आश्रय हो जाए सब भव सागर पार। नवरात्रों में जो पढ़े देवी के मंदिर जाए, कहे मार्कंडेय ऋषि मन वांछित फल पाए। वरदाती वरदायनी सबकी आस पुजाए, प्रेम सहित महामाया की जो भी स्तुति गाए। सिंह सवारी मैया की मन मंदिर जब आए, किसी भी संकट में पड़ा भक्त नहीं घबराए। किसी जगह भी शुद्ध हो पढ़े या पाठ सुनाए, मां भवानी की कृपा उस पर ही हो जाए। नव दुर्गा का पाठ ये निष्ठिन पढ़े जो प्रेम से शत्रु नाश हो जाए। निष्ठिन पढ़े प्रेम से शत्रु नाश हो जाए। बोलो दुर्गे मात की जय, बोलो काली माता की जय, बोलो चंडी माता की जय। राजा बोला ऐ ऋषि महिमा सुनी अपार, रक्त बीज को युद्ध में चंडी दिया संहार। कहो ऋषिवर अब मुझे शुंभ निशुंभ का हाल, जगदम्बे के हाथों से आया कैसे काल। ऋषि राज कहने लगे राजन सुन मन लगाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं ये अध्याय। रक्त बीज को जब शक्ति ने रण में मारा, चला युद्ध करने निशुम ले कटक अपारा। चारों ओर से दैत्यों ने शक्ति को आघेरा, तभी जड़ा महाकाली को भी क्रोध घनेरा। महाप्राक्रमी युद्ध लिए सेना को थे आए, गदा उठाकर महालक्ष्मी को मारन धाए। देवी और दैत्यों के तीर लगे फिर चलने, बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में थे मिलने। रण में लगी चमकने वो तीखी तलवारें, चारों तरफ लगी होने भयंकर ललकारें। दैत्य लगा रण भूमि में माया दिखलाने, एक से लगा अनेक वे अपने रूप बनाने। चंडी काली अम्बा ने त्रिशूल चलाए, क्षण भर में वे योद्धा सारे मार गिराए। शुंभ ने अपनी गदा घुमा देवी पर थी डाली, काली ने तीखी त्रिशूल से काट वह भी डाली। सिंह चढ़ी अम्बा ने कर प्रलय दिखलाई, चंडी के खंडे ने हाहाकार मचाई। भर भर खप्पर दैत्यों का लहू पी गई काली, पृथ्वी और आकाश में छाई खून की लाली। अष्टभुजी ने शुंभ के सीने मारा भाला, दैत्य को मूर्छित करके उसे पृथ्वी पर डाला। शुंभ गिरा तो चला निशुंभ भरा मन क्रोधा, अट्टहास कर घर जा वह बलशाली योद्धा। अष्टभुजी ने दैत्य की मारा छाती तीर, हुआ प्रकट फिर दूसरा छाती से बलवीर। बढ़ा वह दुर्गा की तरफ हाथ लिए हथियार, खड़ग लिए चंडी बड़ी किए दैत्य संहार। शिव दूती ने खा लिए सेना के सब वीर, कोमारी छोड़े तभी धनुष से लाखों तीर। ब्रह्मानी ने मंत्र पढ़ फेंका उस पर नीर, भसम हुई सेना सभी देवन बांधा वीर।
सेना सहित निशुंभ का हुआ रण में संहार। त्रिलोकी में मच गया माँ का जय जयकार। इस अध्याय की कथा कही सभी सुख सार। पाठ मात्र से ही मिटे भीषण कष्ट अपार। ऋषि राज कहने लगे मारा गया निशुंभ। क्रोध भरा अभिमान से बोला भाई शुंभ। अरे चतुर दुर्गा तुझे लाज जरा ना आए। करती है अभिमान तू भले औरों का पाए। जगदाती बोली तभी दुष्ट तेरा अभिमान। मेरी शक्ति को भला सके कहाँ पहचान। मेरा ही त्रिलोक में है सारा विस्तार। मैंने ही उपजाया है यह सारा संसार। चंडी काली ऐंदरी सब ही मेरा रूप। एक हूँ मैं ही अंबिका मेरे सभी स्वरूप। मैं ही अपने रूपों में एक जान हूँ। अकेली महाशक्ति बलवान हूँ। चढ़ी सी पर दाती ललकारती। भयानक अति रूप थी वह धारती। बड़ा शुंभ आगे गरजता हुआ गदा को घुमाता तरजता हुआ। तमाशा लगे देखने देवता। अकेला असुर राज था लड़ रहा। अकेली थी दुर्गा इधर लड़ रही। वह हर वार पर आगे थी बढ़ रही। असुर ने चलाए हजारों ही तीर। जरा भी हुई नीत मैया अधीर। तभी शुंभ ने हाथ मुगदर उठाया। असुर माया कर दुर्गा पर था चलाया। तो चक्र से काटा भवानी ने भी वो। गिरा धरती पे हो के वह टुकड़े दो। उड़ा शुंभ आकाश में आ गया। वह ऊपर से प्रहार करने लगा। तभी की भवानी ने ऊपर निगाह। तो मस्तक का नेत्र वही खुल गया। हुई ज्वाला उत्पन्न बनी चंडी वो। उड़ी वायु में देख पाखंडी को। फिर आकाश में युद्ध भयंकर हुआ। वहां चंडी से शुंभ लड़ता रहा। मारा रण चंडी ने तब थप्पड़ एक महान। हुआ मूर्छित धरती पे गिरा शुंभ बलवान। जल्दी उठकर हो खड़ा किया घोर संग्राम। दैत्य के उस पराक्रम से कांपे देव तमाम। बड़ा क्रोध में अपना मुंह खोल कर गरज कर भयानक शब्द बोल कर लगा कहने कच्चा चबा जाऊंगा। निशा आज तेरा मिटा जाऊंगा। क्या सन्मुख मेरे तेरी औकात है। तरस करता हूँ नारी की जात है। मगर तूने सेना मिटाई मेरी। अगन क्रोध तूने बढ़ाई मेरी। मेरे हाथों से बचने ना पाओगी। मेरे प्यावों के नीचे पिस जाओगी। यह कहता हुआ दैत्य आगे बढ़ा। भवानी को यह देख गुस्सा चढ़ा। चलाया वो त्रिशूल ललकार कर। गिरा कट के सिर दैत्य का धरती पर। किया दुष्ट असुरों का माने संहार। सभी देवताओं ने किया जय जयकार। खुशी से वो गंधर्व गाने लगे। नृत्य करके माँ को रिझाने लगे। सभी चरणों में सिर झुकाते रहे। वे वरदान मैया से पाते रहे। ये
यही पाठ है इस अध्याय का, जो प्रीति से पढ़ श्रद्धा से गाएगा वह जगदम्बे की भक्ति पा जाएगा, शरण में जो मैया किया जाएगा। आद भवानी की कृपा मनोकामना पाए, जो दुर्गा पाठ को पढ़े सुने और गाए, कली काल विकराल में जो चाहो कल्याण। आद शक्ति जग जननी का करो प्रेम से ध्यान, श्री दुर्गा स्तुति का करो पाठ दिन रैन, कृपा से आद भवानी की मिलेगा सच्चा चैन, मिलेगा सच्चा चैन। बोलो दुर्गे मात की जय। ऋषि राज कहने लगे सुनो ए पृथ्वी नरेश, महाअसुर संहार से मिट गए सभी क्लेश, इंद्र आदि सभी देवता टली मुसीबत जान, हाथ जोड़ कर अम्बे का करने लगे गुणगान। तू रखवाली माँ शरणागत की करे, तू भक्तों के संकट भवानी आप हरे, तू विश्वेश्वरी बन के है पालती, शिवा बन के दुख सिर से टालती, तू काली बचाए महाकाल से, तू चंडी करे रक्षा जंजाल से, तू ब्रह्मानी बन रोग देवे मिटा, तू तेजो मैं तेज देती बढ़ा, तू माँ बन के करती हमें प्यार है, तू जगदम्बे बन भरती भंडार है, कृपा से तेरी मिलते आराम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू त्रैनेत्र वाली तू नारायणी, तू अम्बे महाकाली जगतारिणी, गुणों से है पूरन मिटाती है दुख, तू दासों को अपने पहुंचाती है सुख, चढ़ी हंस बीना बजाती है तू, तभी तो ब्रह्मानी कहलाती है तू, ब्राही का रूप तुमने बनाया, बनी वैष्णवी और सुदर्शन चलाया, तू नरसिंह बन दैत्य संहारती, तू ही वेदवाणी तू ही स्मृति, कई रूप तेरे कई नाम है, माता तुम्हें लाखों प्रणाम है, तू ही लक्ष्मी श्रद्धा लज्जा कहावे, तू काली बनी रूप चंडी बनावे, तू मेघा सरस्वती शक्ति निद्रा, तू सर्वेश्वरी दुर्गा तू मात इंद्रा, तू ही नैना देवी तू ही मात ज्वाला, तू ही चिंतपूर्णी तू ही देवी बाला, चमक दामनी है शक्ति तुम्हारी, तू ही पर्वतों वाली माता महतारी, तू ही अष्टभुजी माता दुर्गा भवानी, तेरी माया मैया किसी ने न जानी, तेरे नाम नव दुर्गा सुख धाम है, माता तुम्हें लाखों प्रणाम है, तुम्हारा ही यश वेदों ने गाया है, तुझे भक्तों ने भक्ति से पाया है, तेरा नाम लेने से टलती बलाएं, तेरे नाम दासों के संकट मिटाएं, तू महामाया है पापों को हरने वाली, तू उद्धार पतितों का है करने वाली, स्तुति देवों की सुनी माता हुई कृपाल, हो प्रसन्न कहने लगी दाती दीन दयाल,
सदा दासों का करती कल्याण हूँ, मैं खुश होके देती वरदान हूँ। जभी पैदा होंगे असुर पृथ्वी पर, तभी उनको मारूंगी मैं आन कर। मैं दुष्टों के लहू का लगाऊंगी भो, तभी रक्त दंता कहेंगे ये लोग। बिना गर्भ अवतार धारूंगी मैं, तो शताक्षी बन निहारूंगी मैं। बिना वर्षा के अन्न उपजाऊंगी, अपार अपनी शक्ति में दिखलाऊंगी। हिमालय गुफा में मेरा वास होगा, ये संसार सारा मेरा दास होगा। मैं कलयुग में लाखों फिरूं रूप धारी, मेरी योगनिया बनेगी बीमारी। जो दुष्टों के रक्तों को पिया करेंगी, ये कर्मों का भुगतान किया करेंगी। जो भी सच्चे प्रेम से शरण हमारी आए, उसके सारे कष्ट में दूंगी आप मिटाए। प्रेम से दुर्गा पाठ को करेगा जो भी प्राणी, उसकी रक्षा सदा ही करेंगी महारानी। बढ़ेगा 14 भुवन में उस प्राणी का मान, जो भी दुर्गा पाठ की शक्ति जाए जान। माँ के इस अध्याय में स्तुति देवन करी पुकार, अष्टभुजी माँ दुर्गा ने सब विपता हर लीन। भाव सहित इसको पढ़े जो चाहे कल्याण, मुँह मांगा देती मैया उसको ही वरदान। सुनो राजा तुम मन लगा देवी देव संवाद, महालक्ष्मी बोली तभी करे जो मेरा ध्यान। निश्चिन मेरे नामों का जो करता है गान, बाधाएं उसकी सभी करती हूँ मैं दूर। उसके ग्रह सुख संपत्ति भरती हूँ भरपूर। अष्टमी नवमी चतुर्दशी करके एकाग्रचित्त, मन क्रम वाणी से करे पाठ जो मेरा नित। उसके पाप व पापों से उत्पन्न हुए कलेश, दुख दरिद्रता सभी में करती दूर हमेश। प्रिय जनों से होगा ना उसका कभी वियोग, उसके हर एक काम में दूंगी मैं सहयोग। शत्रु डाकू राजा और शस्त्र से बच जाए, जल में वह डूबे नहीं ना ही अग्नि जलाए। भक्ति पूर्वक पाठ जो पढ़े या सुने सुनाए, महामारी बीमारी का कष्ट न कोई आए। जिस घर में होता रहे मेरे पाठ का जाप, उस घर की रक्षा करूं मेटे सभी संताप। ज्ञान चाहे अज्ञान से जपे जो मेरा नाम, हो प्रसन्न उस जीव के करूं मैं पूरे काम। नवरात्रों में जो पढ़े पाठ मेरा मन लाए, बिना यतन कीने सभी मन वांछित फल पाए। पुत्र पोत धन धाम से करूं उसे संपन्न, सरल भाषा का पाठ जो पढ़े लगा कर मन। बुरे स्वपन ग्रह दशा से दूंगी उसे बचा, पढ़ेगा दुर्गा पाठ जो श्रद्धा प्रेम बढ़ा। भूत प्रेत पिशाचनी उसके निकट न आए, अपने दृढ़ विश्वास से पाठ जो मेरा गाए। निर्जन बन सिंह व्याध से जान बचाऊं आन, राज्य आज्ञा से भी ना होने दो नुकसान। भवर से भी बाहर करूं लंबी भुजा पसार, जो भी दुर्गा पाठ सुने करके प्रेम पुकार।
संसारी विपत्तियां देती हूँ मैं टाल, जिसको दुर्गा पाठ खा सदा रहे ख्याल। मैं ही रिद्धि सिद्धि हूँ महाकाल विकराल, मैं ही भगवती चंडिका शक्ति शिवा विशाल। भैरो हनुमत मुख्य गण है मेरे बलवान, दुर्गा पाठी पे सदा करते कृपा महान। इतना कहकर देवी तो हो गई अंतर ध्यान, सभी देवता प्रेम से करने लगे गुणगान। पूजा करे भवानी का मुँह मांगा फल पाए, जो भी दुर्गा पाठ को नित सिद्धा से गाए। वरदाती का हर समय खुला रहे भंडार, इच्छित फल पाए वो जो भी करे पुकार। 21 दिन इस पाठ को कर ले नियम बनाए, हो विश्वास अटल तो वाक्या सिद्ध हो जाए। 15 दिन इस पाठ में लग जाए जो ध्यान, आने वाली बात को आप ही जाए जान। 9 दिन श्रद्धा से करे नव दुर्गा का पाठ, नवनिधि सुख संपत्ति रहे वो शाही ठाट। 7 दिनों के पाठ से बल बुद्धि बढ़ जाए, 3 दिनों का पाठ ही सारे पाप मिटाए। मंगल के दिन माता के मंदिर करे ध्यान, जैसे मन भावना वैसा हो कल्याण। शुद्धि और सच्चाई हो मन में कपट न आए, तज कर सभी अभिमान ना किसी का मन कल पाए। सबका ही कल्याण जो मांगेगा दिन रैन, काल कर्म को परख कर करे कष्ट को सहन। रखे दर्शन के लिए निस्दिन प्यासे नैन, भाग्यशाली इस पाठ से पाए सच्चा चैन। ये अध्याय तो है मुक्ति का दाता, जीव होकर निडर उतरे भव से पार। ऋषि राज कहने लगे मन में अति हर्षाए, तुम्हें महात्म देवी का मैंने दिया सुनाए। आदि भवानी का बड़ा जग में है प्रभाव, तुम भी मिलकर वैश्य से देवी के गुण गाओ। शरण में पड़ो तुम भी जगदम्बे की, करो श्रद्धा से भक्ति मांबे की। यह मोह ममता सारी मिटा देवेगी, सभी आस तुम्हारी पूजा देवेगी। तुझे ज्ञान भक्ति से भर देवेगी, तेरे काम पूरे कर देवेगी। सभी आसरे छोड़ गुन गाइयो, भवानी की ही शरण में आइयो। स्वर्ग मुक्ति भक्ति को पाओगे तुम, जो जगदम्बे को ही ध्याओगे तुम। चले राजा और वैश्य ये सुनकर सब उपदेश, आराधना करने लगे वन में सहे कलेश। मारकंडे बोले तभी सुरत कियो तप घोर, राज तपस्या का मचा चहूं और से शोर। नदी किनारे वैश्य ने डेरा लिया लगाए, पूजने लगे मिट्टी की प्रतिमा शक्ति बनाए। कुछ दिन खा फल फूल को किया तभी निराहार, पूजा करते ही दिए 3 वर्ष गुजार। हवन कुंड में लहू को डाला काट शरीर, रहे शक्ति के ध्यान में होकर अति गंभीर। हुई चंडी प्रसन्न दर्शन दिखाया
महादुर्गा ने वचन मुँह से सुनाया। मैं प्रसन्न हूँ, मांगो वरदान कोई, जो मांगोगे पाओगे तुम मुझसे सोई। कहा राजा ने मुझको तो राज चाहिए, मुझे अपना वही तख्त ताज चाहिए। मुझे जीतने कोई शत्रु न पाए, कोई वैरी माँ मेरे सन्मुख न आए। कहा वैश्य ने मुझको तो ज्ञान चाहिए, मुझे इस जन्म में ही कल्याण चाहिए। जगदम्बे बोली तभी राजन भोगो राज, कुछ दिन ठहर के पहनोगे अपना ही तुम ताज। सूर्य से लेकर जन्म सार्वनिक होगा तब नाम, राज करोगे कल्प भर ए राजन सुख धाम। वैश्य तुम्हें मैं देती हूँ ज्ञान का वे भंडार, जिसके पाने से ही तुम होगे भव से पार। इतना कहकर भगवती हो गई अंतर ध्यान, दोनों भक्तों का किया दाती ने कल्याण। माता की अद्भुत कथा जो भी सुने सुनाए, सिंह वाहिनी दुर्गा से मन वांछित फल पाए। ब्रह्मा विष्णु शिव सभी धरे दाती का ध्यान, शक्ति से शक्ति का ये मांगे वरदान। अम्बे आदि भवानी का यश गावे संसार, अष्टभुजी माँ अम्बिके भर्ति सदा भंडार। दुर्गा स्तुति पाठ से पूजे सबकी याद, सपशदि का टीका जो पढ़े मान विश्वास। अंग संग दाती फिरे रक्षा करे हमेश, दुर्गा स्तुति पढ़ने से मिट दे सभी क्लेश। बोलो दुर्गे मात की जय।